اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته عدد خلقك ورجاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. عزيزان محترم، جناب رسول اکرم اقدس اطہر صلی اللہ علیہ وسلم و شرف و کرم نے اشار فرمایا، ان القبور مملوءت، کہ فرمایا صحابہ کرام کو خطاب فرمایا کہ میرے ساتھیوں، جتنی قبریں ہیں ساری قبریں جو ہیں اندھیرے سے بھری ہوئی ہیں، اندھیرے سے قبریں بھری ہوئی ہیں، اور جب میں نماز جنازہ پڑھتا ہوں تمہاری قبروں میں پھر نور پہنچتا ہے. یہ کس کو فرمایا؟ صحابہ کرام کو. آپ نے توجہ فرمانی ہے حدیث کی طرف، کہ تمہاری قبریں اندھیرے سے بھری پڑی ہیں، جب نماز پڑھتا ہوں میں تمہاری نماز پڑھاتا ہوں، اللہ میری نماز کی برکت سے تمہاری قبروں کو منور کر دیتے ہیں. یہ تو صحابہ کرام کا خاصہ ہو گیا، نماز پڑھانے والے حضور علیہ السلام تھے. جب اتنی بڑی شخصیتوں کی قبروں کے متعلق یہ حال ہے، اب آپ اور میں اپنی قبروں میں دیکھیں، پھر ہماری نماز جنازہ پڑھانے والے کون ہیں ذرا ان کو بھی دیکھیں، اور پڑھنے والے کون ہیں ان کو بھی دیکھیں. یعنی آپ توجہ فرمائیں کہ ہماری قبروں میں نور کیسے آئے گا، کہ قبریں اتنی اندھیرے میں ہیں اور اندھیرے کی مار بڑی سخت ہوتی ہے. جو فرشتے مارنے کے لیے مقرر ہیں نا، ان کے لیے اندھیرا اور روشنی برابر ہے، اور ہم انسان ہیں، ہمارے لیے اندھیرا اندھیرا ہے، روشنی روشنی ہے. ایوازین اب فرمایا، ایک تو قبر کا اندھیرا اتنا خوفناک کہ کوئی چیز بھی دینے ذہن میں بھی نہیں آ سکتی، تنہا تنہا یوں بیٹھا ہے. انسان جب قبر میں ہوتا ہے نا، کچھ بھی نظر نہیں آتا، جو ذرہ نظر آئے. آپ ذرا دیکھ لیں کہ ایک گڑے کے اندر اوپر سے بند کر دیں، پھر دیکھیں آپ کو کیا نظر آئے گا، کچھ نظر آ سکتا ہے؟ مکان کے اندر بھی ہم بیٹھ جائیں، لیکن ہمارے دروازوں کے جو سوراخ ہیں، اس سے کچھ نہ کچھ روشنی پڑ جاتی ہے، پھر سورج کے ویسے بھی روشنی کا اثر ہوتا ہے. تو قبریں جو وہ کہاں نیچے کئی گد اوپر مٹی پڑی ہوئی ہے، اب بتاؤ اس کے اندر نور کیسے آئے گا؟ ہم نے اپنی قبروں کو دیکھنا ہے کہ جس قبر کے لیے ہم آئے ہیں. دنیا کا معاملہ اور ہے، اتنی غفلت اب ہے زمین پر، اتنی غفلت کائنات میں پہلے نہیں تھی. ہر انسان روتا چیختا چلاتا رہ جاتا تھا، ہائے میں قبر میں کیا کروں گا. اب قبر کا فکر ہی نہیں، نہ قبر کا فکر، نہ جنت، نہ جنت کی تمنا. حدیث میں آیا کہ قیامت کے قریب لوگوں کا حال یہ ہوگا کہ جنت کا سوال بھی نہیں ہوگا، جنت کی خواہش بھی نہیں ہوگی، کیونکہ آرام اتنا آ جائے گا. سخت گرمی ہے، کسی چلا لو، آرام آ گیا، ٹھنڈ ہو گئی. سخت سردی ہے، ہیٹر چلا لو، پرواہ بھی کوئی نہیں.
न सर्दी की परवाह न गर्मी की परवाह, खाने पीने के लिए आला से आला सामान। अगर भूख हो, फकर हो, कम खुर्दन हो, थोड़ा खाना हो, आमदन कम हो, गुजारा मुश्किल से हो, और बिजली घर में न हो, जंगल में मकान हो, धूप पड़ रही हो, उस गर्मी की शिद्दत में कहेंगे या अल्लाह हमें दोज़ख से बचा दे, है बात दिन में। और उस गर्मी की शिद्दत में जन्नत की तमन्ना करेंगे, क्योंकि भूखे प्यासे भर रहे हैं, जन्नत कैसी है, अल्लाह हमें जन्नत दे के वहाँ सब कुछ अमन मिलेगा। तो यानी ये दौर ऐसा है कि जन्नत की ख्वाहिश भी ख़त्म, और कब्रों की तरफ जो ख्याल होता था हर मोमिन को कि कब्र में मैंने जाना है, और कब्र बड़ा खौफनाक मंजर है, सिर्फ ये नहीं कि अंधेरा ही अंधेरा है। दुनिया की मोहब्बत जो है ये मुस्तकिल अजदहा कब्र का। मेरे नबी ने फरमाया अशुजाउल अकरा, यानी ये क्या है, वो गंजा सांप है दुनिया कि जो कब्र में इंसान पर मुसल्लत होता है, इसके 99 सर हैं, इसके 99 सर हैं, और हर सर उसका क्या है, हुब्बे दुनिया आएगी, दूसरे को देखकर हसद आएगा, वो एक सर बन गया कि फलां आदमी के पास बाल है मेरे पास नहीं है, फलां आदमी के पास कार है मेरे पास नहीं है, फलाने का कारोबार अच्छा है मेरा अच्छा नहीं है, फलाने के पास ये चीज़ है मेरे पास ये नहीं, हसद आएगा। ये एक सांप, फिर जरा सी कोई बात हो गई नाराज हो गए, नफ्स सरकश है, उस बंदे के हक में बुग्ज़ पैदा हो जाएगा, बुग्ज़ जाएगा ही नहीं जब सीने, यानी हम ऐसे खुदा बने हुए हैं नऊज बिल्ला में जालिक, हमारे खिलाफ कोई लफ्ज़ हो जाए ना हम अपनी मौत समझते हैं, मैं और मेरे पता लग ये बात हो गई अल्लाह बिल्ला। अब इससे बहुत फायदा होता है कि ये शख्स मुझे ये बात कही है, ये कौन है, ये फलां, ये अब ये जो बोझ पैदा होता है ये एक साल है सांप का 99। मेरे नबी ने 99 गिन के सुनाए हैं, जिसके अंदर हसद, तकब्बुर, रिया, गुरूर, उजब, खुदबीनी, खुदसुताई, फिर चोरी, रिश्वत, सूद और इस किस्म के काम कि हमा वक्त किसी को धोखा देकर पैसा लेना, किसी सूरत में मिल जाए, किसी सूरत में मिल जाए, यानी ये हाल है। तो अल्लाह आप पर मेरे पर फरमाए 99 उसके सर बन जाते हैं सिर्फ एक हुब्बे दुनिया से। जब दुनिया की मोहब्बत दिल से निकल जाए ना मुकम्मल तौर पर, फिर दुनिया आती भी है परवाह उसकी नहीं होती ना, उसकी मोहब्बत होती नहीं है, गुदा के खुदा के से मिलिए जा रहा है, लुटाया जा रहा है, कट जा रहा, परवाह भी नहीं, जब हो भी नहीं है, जो चीज़ महबूब ना हो तो उसके साथ क्या उसके साथ फिर क्या रह जाता है। तो यही हाल है मेरे अजीजो, अब वो भी सांप ऐसा अल्लाह बिल्ला जो एक दफा ऐसे जोर से ऊपर हमला करेगा ना इंसान पर डसने के लिए, उसके डसने का जो बदन पड़ेगा 70 गद इंसान जमीन में धंस जाएगा। सदक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस अबू दाऊद की है, कंजुल माल की है, बहकी की है, तबरानी की है, जो मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ। अब वो 70 गद, अब आप देखें एक उंगल जमीन में दो लगा के करें जा सकती है आपकी उंगल जमीन में, जितनी नरम जमीन सिवाय रेत की आपकी उंगल नीचे नहीं जाएगी, लेकिन आप देखिए कि वो कितनी कुवत वाला है सांप जो 70 गज जमीन में हड्डियां वगैरह रेजा रेजा करके रख लेगा, फिर वैसा बन जाएगा सेकंड में। अल्लाह बिल्लाह वो सांप का अजाब अलहदा, अंधेरा अलहदा। अब फरमाया अंधेरा पैदा कैसे होता है कि कब्र के अंदर अंधेरे की वजह क्या है, अल्लाह के जिक्र से गफलत, अल्लाह के जिक्र से गफलत रहना, गाफिल रहना, गाफिल रहना, ये एक अंधेरा। और फिर अल्लाह आप पर मेरे पर फरमाए दीन से बेखबर रहना, दीन का पता ही नहीं, फराइद क्या है, कुलमात कुफरिया क्या है, इस्लाम के फराइद क्या है, ईमान किस चीज का नाम है, कोई इल्म नहीं है। अब जब ये सारे ये है नूर है इल्म, दीन का इल्म क्या है, नूर,
हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने उस्ताद वकील रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया, शकौ तो इला वकीयन सुवा हिफ्जी फौसानी इला तरकल मासी फइन्नल इल्म नूरुम मिन इलाहिन वनूरुल्लाह ला युता लिआसी। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने अपने उस्ताद वकील की खिदमत में अर्ज की, हजरत ये फरमाओ कि हाफजा किससे तेज होगा। हजरत ने फरमाया कि इला तरकिल मासी, गुनाहों को छोड़ देना, क्योंकि इन्नल इल्म नूरुम मिन इलाहिन वनूरुल्लाह ला युता लिआसी। ये इल्म दीन का अल्लाह का नूर है, अल्लाह बुरे को ये नहीं दिया करता, गुनहगार को ये इल्म हासिल नहीं होता, इल्म उसी को हासिल होगा जिसका सीना मुनव्वर होगा। अल्लाह आप पर मेरे पर फरमाए तो दीन का इल्म जो जरूरियात का है, आप तो भी अल्हम्दुलिल्लाह जरूरियात के इल्म सीखते जा रहे हैं, आपके पास दीन के इल्म आ रहा है, आप पढ़ रहे हैं समझ रहे हैं, आप इनमें शामिल नहीं, उन लोगों की बात करो जो ऐसी मजालिस में शरीक नहीं है, उनकी बात है। तो अब अर्ज जी है, एक ये इसका क्योंकि इल्म है नूर, तो नूर जब होता है तो उसका मामला कब्र में जाकर पहुंचता है, कब्र में नूर पैदा होता है। ये इल्म दीन का खासा क्या है, कब्र में नूर पैदा करना। फिर ये है अंधेरे की नमाजें, यानी इशा और फजर की नमाज जमात के साथ मस्जिद में जाना, चाहे बिजली आप जलती रहे, वैसे बिजली होता अंधेरा ही अंधेरा है ना। अंधेरे की नमाजें जो हैं ये कब्र में नूर पैदा करती हैं। फिर ये है कि तहज्जुद की नमाज, तहज्जुद की नमाज का क्या खासा है कि ये कब्र के अंदर नूर पैदा करती है। फिर है खुदा के रास्ते में छुप कर खैरात, किस दाएं हाथ को पता ना, बाएं हाथ को पता ना चले दाएं हाथ ने क्या दे दिया है, छुप के खैरात करना खुदा की रजा के लिए, खालिस माल और डर डर के कि अल्लाह कबूल फरमा दे, फरमाया कि वो खर्च भी करते और डरते भी हैं कि अल्लाह कबूल ना फरमाए तो फिर हम क्या करेंगे। तो इस वास्ते फरमाया ये खर्च करना खुदा के रास्ते में। तो ये चीजें ऐसी हैं जो कब्र में नूर पैदा करने वाली हैं। और फिर मुनकर और नकीर के सवालों का जवाब कुरान मजीद की तिलावत पर मुंतज है, जिस कदर तिलावत करेंगे ज्यादा उतना ही मुनकर और नकीर के जवाब का हिसाब किताब हमारे उसी लिए आसानी पैदा हो जाएगी। तिलावत कुरान मजीद जो कसर से करता है, मुनकर और नकीर जब भी आते हैं उनके सवालों का जवाब उसके लिए आसान हो जाता है, जो तिलावत नहीं करता उसके लिए मुश्किल है। फिर ये फरमाया कि तमाम अजाबों से निजात जो कब्र में हमने हासिल करनी है, मेरे नबी ने फरमाया कि अंजा जिक्रल्लाह कि मिन जिक्रल्लाह, कब्र के अंदर कोई अमल इससे बढ़कर नहीं कि इंसान को अजाब से पनाह मिले सिवाय जिक्र इलाही के। जिक्र इलाही ऐसी नेमत है कि जिसकी वजह से कब्र का अजाब, कब्र की सारी मुसीबतें हल होती हैं जिक्र इलाही करने से। और जिक्र से मुराद क्या होता है कि मुस्तकिल सबक लेकर तमाम लताइफ पर जिक्र करने का नाम जिक्र है। जबान का जिक्र तबरीज इब्रीज में है कि फरमाया ये आसान है, दिल का जिक्र मुश्किल है, जो खुदा दिल का जिक्र चाहते हैं कि दिल के अंदर जिक्र हो, दिल में जिक्र आए, हमा वक्त तवज्जो इलल्लाह हो, ख्यालात पर पाबंदी हो, ये असल में जिक्र वो होता है। जवानी जिक्र आसान है फरमाया, इसका मकाम बहुत कम है बनिस्बत एक दफा आप कि 70 दफा आप कहेंगे अल्लाह और 1 दफा दिल में कहेंगे अल्लाह, सवाब बराबर है। आप ये देख रहे हैं कि दिल का मामला कितना आला है, कि दिल का जिक्र करना कितना बड़ा सवाब और कितना बड़ा अजर। ये है असल जिक्र जो हमें चाहिए था करना, अल्लाह आपको मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए। तो मेरे अजीजो, मेरी अर्ज करने से मकसद ये था कि सबसे ज्यादा करीब जो हमारा सबसे पहला नंबर जो है ना हमारा, वो कब्र है। जब ही मरे 12 घंटे कोई नहीं ठहरने देता, 6-7-8 घंटे में कब्र में पिछाल पहुंच जाता। ये कुछ हमारी जिंदगी का निचोड़ है, 70 साल 80 साल 100 साल जमीन पर रह रह के अंजाम वही कब्र है जहां हमने जाना है। उन कब्रों को मुनव्वर करें, उन कब्रों का ख्याल करें,
और आज का तो हाल ही है कि एक बुजुर्ग फरमा रहे थे कि कब्रिस्तान से मैं गुजर नहीं सकता, कि कोई कब्र ऐसी नहीं कि जिससे शोर अभाव का ना हो। और एक वक्त खुदा ताला अजाब तो दे रहा, अजाब बराबर जारी है, एक वक्त सख्त तरीन खुदा का अजाब आता है, खुदा कहर वाली नजर देखता है। जब अल्लाह कब्रिस्तान की तरफ कहर वाली नजर देखता है ना, उस वक्त इतना अजाब होता है कि छोटे बच्चे जो हैं जिन पर अजाब नहीं है, वह भी उनके शोर वगैरह से जो हैरान होकर बैठ जाते हैं, ये क्या हो रहा, इतना बड़ा अजाब कब्रों में। मेरे अजीजो, ये दुनिया चंद रोजा है, अबदी आराम की कोशिश करो कि हमें अबदी आराम मिल जाए। सिर्फ एक नमाज कदा करने में क़यामत तक कब्र से अजाब नहीं उठेगा, ये बात ध्यान में रखो। इतनी बड़ी जुर्मत होती है एक नमाज कदा करने में, अल्लाह ताला के फराइज में कमी करने में। तो अल्लाह हम सब पर रहम फरमाए, नमाजी बनाए, तो बेनमाज जैसा बदतरीन खलायक कोई नहीं। किसी गुनाह पर अल्लाह ने जहर्मी नहीं फरमाया, लेकिन नमाज के छोड़ने वाले को दोष नहीं फरमाया। फरमा सरककुम फी सकर क़ालू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, तुम जहन्नम सकर में क्यों गए, कहा जी नमाज नहीं पढ़ते थे। नमाज न पढ़ने वाला तो कति दोषी है ना कुरान के, हमारा इस पर ईमान है, इस पर हमारा ईमान है कि ईमान हमारा क्या है कि कुरान हक है, कुरान फरमा रहा है कि दोषी कौन, बेनमाज। अल्लाह आप पर मेरे पर रहम फरमाए। एक ये जो चार आदमियों का खुदा ने जिक्र किया है कुरान में कि जो कति दोषी हैं, लम नकुम मिनल मुसल्लीन वलम नकुम नुतइमुल मिस्कीन, मिस्कीन को खाना न खिलाने वाले, बखील। औला क्या होता है कि खाना इंसान खिलाता रहे जैसे हो सके, यानी आप हजार जिस तरीके से मदरसे में गंदम ले देते हैं, यह आपका खाना चल रहा है, आप इसमें शामिल नहीं है, वाला मतलब मस्किन में नहीं है, तो इस तरीके से जो ये खाना नहीं खिलाते थे। तीसरा नंबर ये फरमाया वकुन्ना लखूज वाल खाइजीन, कि जब कोई दीन के मुतल्लिक बात करता ना, नहीं ऐसा नहीं ऐसा, बहुत सी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जाहिल होकर दीन पर बात करने वाला है, जाहिल, कुछ उसको दीन की खबर नहीं है, हदीस की खबर नहीं है, हदीस क्या है, लेकिन बातें कर रहा है, हदीस दीन पर बात कर रहा है। तो जो दीन पर फजूल पता भी नहीं, जो भी बता रहा गलत मनसूब कर रहा है, ऐसा इंसान भी जहन्नमी लादगी। और फरमाया कि जिसका क़यामत पर यकीन कामिल न हो वो भी दोषी लादगी। हर चीज पर हमें ईमान बिल गैब का हुक्म है कि हम ईमान गैब के साथ लाएं, लेकिन फरमाया जब आखिरत है वबिल आखिरत हम यूकिनून, आखिरत पर ईमान यकीन के दर्जे में हो कि हम अपने मामले में सुस्ती कर सकते हैं, लेकिन क़यामत ऐन बरहक अजाब ऐन बरहक मिजान अदालत बर ऐसे समझे कि मेरे सामने है। अल्लाह आप पर मेरे पर फरमाए। तो मेरे अजीजों, ये हदीस मैंने मुख्तसर आपको सुना दी, अल्लाह आपको मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए। और इसी बात ये इनमें रखें कि जब दुनिया में हम इंसान कामिल बन गए, इंसान कामिल बन गए, तो अल्लाह की फजल व करम से अजाब सारे टल जाएंगे। मौला रूम फरमाते हैं कि आदमी यतो लाम शमो पोतने, आदमी यतो लाम शमो पोतने, आदमी यतो जुजर जाए औसने। फरमाया कि इंसान होना, ये चमड़ा, ये गोश्त, ये हड्डियां, इसका नाम इंसान नहीं है। इंसान वो है फरमाया कि सिवा खुदा की रजा के कदम उसका बाहर नहीं जाता, हवा व खुदा की रजा में होता है, अल्लाह ताला की रजा की जब उसकी तवज्जो होती है कि मेरा रब किन बातों में राजी है, हवा व खुदा की रजा तलब करने वाला इसका नाम इंसान है। जब ये इंसान ऐसे कामिल हो जाएगा, अल्लाह तबारक व ताला उसको कब्र में भी अमन अता फरमाए। और सबसे बड़ी नेमत ये है कि शहीद हो जाए,
कि शहादत एक ऐसी नेमत है कि जो इंसान शहीद हो जाएगा अल्लाह की रज़ा की खातिर, फरमाया वो ऐसी नेमत उसने हासिल कर ली है, ऐसा इनाम खुदा का उस पर हो गया है कि अब कब्र के अज़ाब से उसकी जान छूट गई। न फरिश्ते आकर सवाल करते हैं, न मुनकर और नकीर के सवाल हैं, न कब्र का झटका और तंगी है, न कब्र का अज़ाब है सिर्फ शहीद पर। आप और हमें चाहिए कि दुआ मांग के रह जाए, अल्लाह अरज़ुक़ना शहादतन फी सबीलिक, ऐ अल्लाह हमें अपने रस्ते की शहादत अता फरमा दे। ये मिल गई तो सारी नेमतें उसमें हासिल हो गई। अल्लाह आपको और मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब आप जिक्र फरमाएं, अल्लाह को कबूल फरमाए। मुबारक वसल्लम या इलाहा अल्आलमीन, हम सब का खातम इल्लिमाल फरमा दे। या अल्लाह कुफर से, शिर्क से, निफाक से, उज्र से, हर किस्म के गुनाहों से हमें बचा दे। या अल्लाह अपनी मोहब्बत और मारिफत अता फरमा दे। या अल्लाह शहादत कुबरा की हमें भी, या अल्लाह मौत अता फरमा दे, जुमे के दिन बावजूद मौत अता फरमा दे। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।